एक 90 लाख रुपए की विंटेज कार के एक दरवाजे कैसे खुलते हैं? ओह, इसमें एक बटन है जिसको प्रेस करना होता है। ये बहुत ही कंफर्टेबल है। और अब हमारे पास है 1 करोड़ की कार जो कुछ ऐसे खुलती है। एक 1.5 करोड़ वाली कार। अब ये 2.5 करोड़ की कार, इसके दरवाजे कहाँ हैं? ऑलराइट, वाह। अब ये 3.5 करोड़ की कार, वाह। ये 5 करोड़ की कार। पर इसको कैसे खोलते हैं मुझे नहीं पता। ओह, और अब हमारे पास है 10 करोड़ की बेंटले। ओब्वियसली आपको पता ही है इसके दरवाजे कैसे खुलते हैं।